Is the screen visible? Yes, ma'am. Quantum mechanical operators. This is important. So different quantum mechanical, you know that what will be the type of the question. It is given MCQ question, and with that 2 marks question you will get. So if I only write that this is the operator form, you will not understand. So you have to remember it, how it is derived. So today I am discussing some quantum mechanical operators. These forms are given in MCQ, quantum mechanical operators. So first I am that, you know, mathematical. First I am doing mathematical operators, operators. So ddx of x square, what is the value? It is mathematical operator. Ddx is the mathematical operator. What is the value? 2x. Okay. So the value is 2x. So this is the operator. Actually, the definition of operator here. When any operator is operating on a function, x square is the function, then we are getting, a new function. That is, it was initially x square. Now it is x. So quantum mechanical operators, ddx is operating on a function x square, and after operation we are getting that this function is changing to x. So when an operator operates on a function, we get a new function, and here ddx is the mathematical operator. Okay, now in quantum mechanics, what I will do in quantum mechanics, I will discuss some operators, but they are quantum mechanical operators. So what are the quantum mechanical operators? Quantum mechanical operators are momentum. Say, I'm writing momentum. So momentum means linear momentum. I'm discussing first. So linear momentum. So momentum means linear momentum. So it may be angular momentum also, but here at the starting, I'm discussing linear momentum. So this is a linear momentum operator that I am deriving. Now let us take the wave function of the particle moving in positive x direction. Momentum, that is the wave function of a free particle moving in the positive x direction, is given by a e to the power I kx minus omega t. So this, let this is, so I am considering, first I am deriving momentum operator. Momentum operators mean linear momentum operator. So this is the expression of psi xt, and psi xt equal to, I am taking as a e to the power I kx minus omega t. So this is omega, don't be confused with this. This is omega. So psi xt equal to a e to the power I kx minus omega t. I'm considering one particle, that is a free particle, that is moving in the positive x direction, and the wave function of the particle is given as this. Now I'm deriving the, so just do it in your do it with your pen and paper. Last day I also told you, and that will, if I only write now that this is the form of the momentum operator, you will forget about that. But if you know how to deduce it, it is very short and it is very easy process. Now then it will be helpful for you. I don't know, it 2 marks question is there, it may be given derived momentum operator, so maybe given for 2 marks question, I don't know what will be the type. So del psi by del x means what I'm doing, say differentiating. You will write differentiating this wave function with respect to x. Then tell me what you will get if you differentiate this. Tell me. Anyone? A is some constant.
Tell me fast. D dx of e to the power 2x. What is the form? What is the answer? D dx of e to the power 2x. What is the form? पढ़ाई छोड़ दो, ये बोल नहीं सकते हो तो. D dx of e to the power 2x. What is the form? मैम 2 e to the power 2 into e to the power 2x. So 2 into e to the power 2x. ठीक है? तो सेम देखो, तो इधर नहीं क्यों बोल रहे हो? तो ये तो कांस्टेंट है, तो इसे हम लेन नहीं ले रहे, ऐसे बैठा दे रहे हैं. अभी तो देखो क्या होगा, बोलो. k into that full function. Full function. Remember, just write it. So e to the power term I am getting first. E to the power differentiation of this. That means e to the power kx minus omega t. That I am getting. Now differentiating this part. So this I minus I omega t इसके ऊपर होगा, x के ऊपर differentiation है तो t to the power minus I omega t होगा. No man. तो क्या होगा, बोलो, term क्या होगा इसके साथ, जो term into होगा वो क्या होगा, बोलो. K. K. सिर्फ K. M K I. I K. I K. वही बोलो. हाँ K I वही बोलो. तो इक्वल टू हम इधर लिख रहे हैं, तो आई के को सामने लिख दे दिए. ठीक है, समझ में आया? आया कि नहीं आया? Yes, ma'am. तो अभी दोनों तरफ से आई एच क्रॉस से मल्टीप्लाई करो. आई एच क्रॉस का वैल्यू जानते हो, एच बाई टू पाई. तो आई एच क्रॉस डेल साई बाई डेल एक्स. साई इज अ फंक्शन ऑफ व्हिच? साइज अ फंक्शन ऑफ व्हिच? बोलो बोलो. दिख रहा है तो, दिखाई भी नहीं देता है तुम लोगों को. एक्स एंड टी. तो आई एच क्रॉस से इधर मल्टीप्लाई करे तो क्या होगा, इस टर्म, ये टर्म क्या होगा, इधर आई है, इधर भी आई है, मल्टीप्लाई करो आई एच क्रॉस से तो क्या होगा, माइनस टर्म आ जाएगा. बोलो क्या होगा, टर्म कौन सा होगा, बोलो. आई एच क्रॉस से मल्टीप्लाई करने के बाद h cross k and a e to the power i k minus minus है साथ में. हाँ है कि नहीं है? है. अभी देखो ये टर्म है कि नहीं है, है तो, और साथ में ये था तो ये तो हमको, हम भगा दिए. तुम लोग नहीं बोल रहे हो, मतलब तुम लोग पढ़ नहीं रहे हो, देख नहीं रहे हो. ये टर्म तो नहीं बोले, ये तो इधर होगा, ये तो था. अभी ये टर्म को क्या लिखे, बोलो. ये जो टर्म है इसको क्या लिखे, ऊपर में देखो, एकदम ऊपर लाइन में. h क्रॉस k साथ में क्या हुआ, तो इधर क्या है टर्म, माइनस है. देखो माइनस जो टर्म था ना इधर का, देखो इधर का जो माइनस टर्म है इसको हम इधर भगा रहे हैं. इधर का जो माइनस टर्म है हम इधर भगा रहे हैं, तो इधर दे रहे हैं हाँ माइनस को, और इधर प्लस कर दिए. ठीक है, समझ में आया? Yes, ma'am. तो अभी बोलो तो h क्रॉस k का वैल्यू क्या है? लास्ट दिन हम पढ़ाए थे तो बोले थे, याद रखो h क्रॉस k चीज क्या है, दिया जाएगा एमसीक्यू में मोमेंटम. पर हम कंसिडर क्या किए कि ये पार्टिकल x डायरेक्शन में x एक्सिस की तरफ मूव कर रहा है, तो मोमेंटम का कौन सा कंपोनेंट हम लिखेंगे इधर, देखो साई एक्स टी लिखे है,
मतलब एक्स टी वाई टी नहीं लिखे, जेड टी भी नहीं लिखे, थ्री डायमेंशनल भी नहीं लिखे, तो सिर्फ हम एक्स टी लिखे है। तो एक्स टी का मतलब पार्टिकल एक्स डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो मोमेंटम का कौन सा कंपोनेंट होगा ये एक्स, एक्स पी सफिक्स एक्स। तो देखो लास्ट लाइन में हम गए हैं, जो लिखे थे वही लिख दे रहे हैं, आई एच क्रॉस, उसके बाद क्या था लेफ्ट में तुम वो देख देख के बताओ, डेल एल एक्स ऑफ क्या था एच क्रॉस के था, उसके साथ साई एक्स की था इधर, तो एच क्रॉस के जगह पे क्या लिखेंगे, लिख सकते हैं यस मैम, लिख सकते हैं। तो अभी दोनों तरफ को कंपेयर कर दो, ये वाला टर्म और ये वाला टर्म कंपेयर कर दो, तो क्या होगा, क्या पता चलेगा बोलो, पी एक्स का वैल्यू क्या है, तो डेरिवेशन हो गया, हाँ माइनस आई एच क्रॉस, उसके बाद हाँ बोलो पी क्या हुआ, डिराइव हुआ, ये जो है मोमेंटम इसको छोड़ दो, ये साई को छोड़ दो, तो साई एक्स टी को दोनों तरफ से छोड़ो, इस साई को भी छोड़ो, इस साई को भी छोड़ो, अभी कंपेयर करो ये साइड और इस साइड, पी एक्स का वैल्यू क्या है, दिखा क्या दिखा, याद रखो तो ऑपरेटर है, तो ये ऑपरेटर, ऑपरेटर को हैट साइन दिया जाता है ऐसे, तो मोमेंटम ऑपरेटर अलोंग एक्स डायरेक्शन क्या हुआ माइनस आई एच क्रॉस डेल एल एक्स, ठीक है, ये एमसीक्यू में दिया जा सकता है और डिराइव करो बोला भी जा सकता है, दो मार्क्स के लिए, ज्यादा नहीं है, ये ऐसा ही आता है एक्सप्रेस मोमेंटम ऑपरेटर। और भूल गए तुम पहले जो, अब आने का चांसेस कम है इसका डेरिवेशन, बट तुम ये भूल गए तो यहां से डिराइव कर सकते हो, पहले आता था ये, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, डिराइव द मोमेंटम ऑपरेटर। अच्छा बोलो आई इधर ऊपर नीचे आई से मल्टीप्लाई करो क्या होगा बोलो, तो इसका फॉर्म चेंज हो जाएगा, बोलो इस, ये फॉर्म भी दे दिया जा सकता है, बोलो क्या आया, आई स्क्वायर को किए हम, बोलो देखो माइनस आई क्रॉस डेल एल एक्स, इसको हम इसका इधर क्या किए आई स्क्वायर लिख दिए, नीचे आई लिख दिए, तो क्या होगा अल्टीमेटली आई माइनस आई क्रॉस ही है कि नहीं, देखो ये एक्सप्रेशन सेम है, ऊपर में आई स्क्वायर है नीचे आई है, मतलब ये डिवाइड करने के बाद आई आएगा, देखो आई है, तो अभी बोलो और एक फॉर्म क्या है, हाँ एच एच क्रॉस बाय आई डो डो एक्स डेल डेल एक्स डेल डेल एक्स, ठीक है हुआ, तो ये भी मोमेंटम ऑपरेटर का एमसीक्यू में कौन सा फॉर्म होगा पता नहीं, या कैसे क्या होगा पता नहीं, तो ये भी याद रखो, ये भी याद रखो, एक को याद रखो तो दूसरे को जनरेट कर सकोगे आई से मल्टीप्लाई करके, आई स्क्वायर ऊपर में लिखे नीचे आई लिखे, तो ऐसा, तो देखो मोमेंटम ऑपरेटर तुम लोग अभी बोलो पी एक्स एट का दोनों फॉर्म है, कौन कौन सा फॉर्म है माइनस, बोलो बोलो आई एच क्रॉस डेल डेल एक्स, और एक फॉर्म, और एक फॉर्म एच क्रॉस बाय आई डेल डेल एक्स, समझ में आया, ऐसे ही पी वाई है, देख देख के बताओ क्या होगा माइनस माइनस आई एच क्रॉस डेल डेल वाई डेल बाय डेल वाई एच क्रॉस बाय आई डेल डेल वाई, हाँ पी जेड हैट बोलो माइनस आई एच क्रॉस डेल डेल जे
एच क्रॉस बाय आई, ठीक है, समझ में आया? इन तीनों चीज को इंपॉर्टेंट देख के रखो। मोमेंटम ऑपरेटर, ये कौन सा मोमेंटम है बताओ पहले, ये मोमेंटम कौन सा मोमेंटम है? लीनियर मोमेंटम। क्वेश्चन में सिर्फ मोमेंटम ऑपरेटर ही दिया हुआ है, मानो मोमेंटम ऑपरेटर इज रिप्रेजेंटेड एज, दैट मींस लीनियर मोमेंटम, लीनियर नहीं लिखा भी जा सकता है, सिर्फ मोमेंटम ऑपरेटर बोला जाए तो यही कंसिडर करना है। एंगुलर मोमेंटम बोला जाए तो डिफरेंट है, एंगुलर बोला जाएगा, पर सिर्फ मोमेंटम बताया जा रहा है, मतलब ये पी बताया जा रहा है, इसका ही फॉर्म मोमेंटम ऑपरेटर, राइट डाउन और चूज द मोमेंटम ऑपरेटर, मतलब ये तीनों, पर ये सभी देखो, ये एक्स डायरेक्शन में है, वाई में है, ये जेड में है, पर ईच क्या है, वन डायमेंशन और थ्री डायमेंशन में है, वन डायमेंशन। अभी देखो ये भी हो सकता है थ्री डायमेंशन में मोमेंटम ऑपरेटर दिया गया तो तुम लोगों को तो समझ में नहीं आएगा। अभी मोमेंटम जो चीज है वो तीनों का है ना, आई हैट, वो देखो ये आई हैट वेक्टर का आई है, ये वो वाला आई नहीं है जो हम कर रहे थे अभी। आई हैट पी एक्स प्लस जे हैट क्या लिख सकते हैं बोलो, प्लस के कैप पी वाई पी जेड, तीनों का कंट्रीब्यूशन है। अभी ये जो पी है ये थ्री डायमेंशन में है, तीनों का कंट्रीब्यूशन रहेगा, पी एक्स भी चाहिए, पी वाई भी चाहिए, पी जेड भी चाहिए। तो देखो माइनस साइन हटाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, एच क्रॉस बाय आई को ले रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मोमेंटम अभी उसका फॉर्म बोलो, आई हैट, देखो ये आई है जो है इमेजिनरी वाला है, ये वेक्टर वाला है, सो आई हैट। उसके बाद क्या होगा, पी एक्स का फॉर्म बताओ, एच क्रॉस बाय आई डेल्टा लेफ्ट, तो एच क्रॉस बाय आई को बाहर लिख दिए, यहाँ पर क्या लिखेंगे, डेल्टा लेफ्ट, इधर को इधर क्या लिखेंगे बोलो, जे कैप डेल्टा वाई, डेल्टा वाई, इधर क्या लिखेंगे, हाँ। अभी बताओ तो ये चीज क्या है अंदर वाला, आई हैट एल एल एक्स प्लस जे हैट एल एल वाई प्लस के हैट एल एल जेड, क्या है ये, हाँ तो एच क्रॉस बाय आई, हम इसे ये लिख सकते हैं, है तो yes, ma'am. तो ये हुआ मोमेंटम ऑपरेटर, ठीक है, कौन सा डायमेंशन में, थ्री डायमेंशन, ये हुआ मोमेंटम ऑपरेटर थ्री डायमेंशन, और वन डायमेंशन में वो मोमेंटम ऑपरेटर कौन सा था, पी एक्स क्या था बोलो, वन डायमेंशन में एच क्रॉस बाय आई व्हाट, h cross by i del del y along y, h cross by i del del z along z, but in three dimension we have to take the contribution of all and that will be p a p hat, so this is the operator form. You can write, if you don't give this sign then you will write momentum operator in three dimension is h cross by i grad gradient, so this is the form. So that you will write. So it may be also given in MCQ. The momentum operator is this. So you will think that H cross by I, it is del del X. But from where I am getting this? So this is the three dimensional. So aur ek form bolo. P ka kaise likh sakte hain? Idhar hamare. Jagah kahan hai? First mein jagah tha. Ek minute. Kahan se kahan gaya ye? उफ़ इसको कैसे भगाए बोलो तो, ओ भाग गया। तो P का और एक फॉर्म बोलो, H का साइड I था, ये था और एक माइनस बोलो, I H क्रॉस डेल एल जेड, ये हुआ थ्री डायमेंशन में। तो याद करके रखो, एकदम वन डायमेंशन में P का फॉर्म है, थ्री डायमेंशन में P का फॉर्म, समझ में आया, हाँ आया कि नहीं आया, यस मैम, अभी काइनेटिक एनर्जी बताओ, काइनेटिक एनर्जी, सो मोमेंटम ऑपरेटर हो गया, काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर फॉर्म बोलो, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्म बोलो क्या है, पी स्क्वायर बाय, ठीक है,
ठीक है कि नहीं है? यस मैम यस मैम यस मैम। काइनेटिक एनर्जी वन डायमेंशन में और थ्री डायमेंशन में ऑपरेटर फॉर्म में बोलो क्या होगा? वन डायमेंशन में क्या था? माइनस आई एच क्रॉस डेल डेल एक्स, ठीक है। सो क्या होगा वन डायमेंशन में? वन डी में क्या होगा बोलो? कैलकुलेट करके बताओ, झट से बताओ। पी का फॉर्म बोलो वन डायमेंशन में, बोलो। माइनस आई एच क्रॉस डेल डेल एक्स। हाँ तो इसका स्क्वायर लगा, लगेगा तो? यस मैम। सो क्या हुआ, आई स्क्वायर का वैल्यू क्या हुआ? देखो इस माइनस का तो प्लस हो जाएगा स्क्वायर लगाओगे तो, पर इस आई का स्क्वायर लगाओगे तो क्या होगा बताओ? क्या होगा? वन। हाँ तो टर्म क्या होगा? माइनस स्क्वायर बाय डेल टू बाय डेल एक्स स्क्वायर, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर इज एमसीक्यू में दिया रहेगा, काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर इज ऐसे क्या हुआ बोलो? काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर क्या है आंसर बताओ, बोलो। डेल स्क्वायर बाय डेल एक्स स्क्वायर माइनस एच क्रॉस स्क्वायर बाय टू एम डेल स्क्वायर डेल टू बाय डेल एक्स स्क्वायर, इतना के बोले डेल टू बाय डेल एक्स स्क्वायर माइनस एच क्रॉस स्क्वायर बाय टू एम डेल टू बाय डेल एक्स स्क्वायर। सो व्हाट इज दिस? दिस इज व्हाट इज दिस? दिस इज काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर इन वन डायमेंशन अलोंग एक्स अलोंग वाई, क्या होगा बोलो बोलो जल्दी बोलो? काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर अलोंग वाई डायरेक्शन माइनस टू एम माइनस, तुम लोग बता भी नहीं पा रहे हो, एच क्रॉस है उसका स्क्वायर है, एच क्रॉस स्क्वायर माइनस एच क्रॉस स्क्वायर बाय टू एम डेल डेल टू बाय डेल स्क्वायर डेल टू बाय डेल वाई स्क्वायर, ओके। माइनस एच क्रॉस स्क्वायर बाय टू एम डेल टू एक्स बाय डेल टू बाय डेल टू एक्स, नो नो डेल टू एक्स डेल टू बाय डेल जेड स्क्वायर। This is say you will say this is del 2 by del y x square del 2 by del y square del 2 by del z square. तो काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर दिया रहा तो ये याद में रखना है तुम लोगों को, क्या क्या बहुत सारा कुछ याद में रखना है। तो हम ये इसीलिए हम इसको डिराइव कर दिया क्योंकि तुम काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर भूल भी गए, तुम्हें मोमेंटम ऑपरेटर याद है तो उसका स्क्वायर लगा के पता कर सकते हो व्हाट इज द ऑपरेटर, मतलब एक ऑपरेटर पता है तो उससे दूसरा ऑपरेटर कर सकते हो। तो इसीलिए हम डायरेक्टली ये फॉर्म नहीं लिखे, हम डिड्यूस करके लिखे हैं। हर बार क्या होता है जानते हो, इसमें 3 मार्क्स 4 मार्क्स रहता है हर बार, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो इस बार तो बड़ा क्वेश्चन नहीं आएगा तो ये इसमें तो, पर तुम लोगों को जानना है नहीं तो बाद में पता चलेगा कैसे आ गया, कुछ भी इंटरेस्ट नहीं होगा, इसलिए हम बता रहे हैं ये सब। सो काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर इन थ्री डायमेंशन क्या होगा बताओ, तो बताओ तीनों का साम ले लो। माइनस एच क्रॉस स्क्वायर टू एम उसको बाहर कर दो, वो तो तीनों में है, उसके बाद अंदर क्या है? डेल टू बाय डेल एक्स स्क्वायर प्लस डेल टू बाय डेल वाई स्क्वायर प्लस डेल टू बाय डेल जेड स्क्वायर। अभी वेक्टर से बताओ ये क्या है, ये अंदर वाला टर्म क्या है बोलो? ऐसे तो दिया नहीं रहेगा एग्जाम में, इसके जगह पर कुछ दिया रहेगा, क्या है वो? कितना बार हम क्लास में व्हाइट बोर्ड में डिराइव किए इसको, पर तुम लोग हाँ डाइवर्जेंस डाइवर्जेंस स्क्वायर ग्रेड स्क्वायर ग्रेड ग्रेड डॉट ग्रेड, ये क्या है, क्या है ये, इसका मीनिंग क्या है? तो हम तो कितना बार ये करके दिखाए हैं तुम लोगों को, उसके बाद डॉट प्रोडक्ट से फिर से ये टर्म
तो आई हैट डॉट आई हैट इधर भी आई हैट कैंसिल वन हो जाएगा यहाँ पर डेल डेल एक्स डेल डेल एक्स डेल टू बाई डेल एक्स स्क्वायर. सो क्या ये डेल टू बाय बोलो डेल एक्स स्क्वायर प्लस डेल टू बाय डेल वाई प्लस डेल टू बाई डेल जेड स्क्वायर. ठीक है इधर आ रहे तो अभी इधर क्या लिखेंगे इसके जगह पे समझ में आया. तो काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर इज रिप्रेजेंटेड एज ये भी दिया जा सकता है वन डायमेंशन थ्री डायमेंशन में नहीं भी लिखा रह सकता है मानो एक ही बात दे रहा है तो ये तो काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर ही है तो इसका सिर्फ एक्स कंपोनेंट होगा तो मतलब ये दो पार्ट नहीं रहेगा सिर्फ ए वाला रहेगा तो वाई कंपोनेंट होगा तो फर्स्ट दो नहीं रहेगा तो एक्चुअली काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर दैट इज माइनस एच क्रॉस स्क्वायर बाई टू एम ग्रेड स्क्वायर. ठीक है और नहीं ठीक है क्या है क्लियर. Yes, ma'am. ठीक है तो इसमें देखो हम क्या क्या किया मोमेंटम ऑपरेटर वन डायमेंशन थ्री डायमेंशन काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर वन डायमेंशन में थ्री डायमेंशन में कट दिए. ठीक है ठीक है अभी देखो एनर्जी ऑपरेटर डिराइव कर रहे ये काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर नहीं टोटल एनर्जी ऑपरेटर ये दिया रहता है टोटल एनर्जी माने मतलब जैसे मोमेंटम में रहेगा कि मोमेंटम ऑपरेटर इज मतलब लीनियर मोमेंटम है वो वैसे ही एनर्जी ऑपरेटर दिस मीन्स द टोटल एनर्जी नॉट द काइनेटिक एनर्जी. जो तुम लोग गलत करते हो काइनेटिक एनर्जी दिया जाता है एक्सप्रेशन ऑफ तो टोटल एनर्जी ऑपरेटर लिख देते हो. हाँ टोटल एनर्जी ऑपरेटर दिया जाता है मतलब एनर्जी ऑपरेटर मीन्स टोटल एनर्जी ऑपरेटर तो तुम लोग काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर लिख देते हो तो एमसीक्यू में ये ठीक से टिक करना नहीं तो पूरा का पूरा गलत हो जाएगा. हम बता रहे हैं तो देखो सेम प्रोसीड्योर है हम ले रहे हैं एक पार्टिकल ले रहे हैं जो एक्स डायरेक्शन में मूव कर रहा है जैसे मोमेंटम ऑपरेटर किए क्या था ए टू द पावर आई बोलो क्या लिए थे वेव फंक्शन kx माइनस ओमेगा टी. ये वेव फंक्शन ना सभी टाइम याद में रखना ये याद में रखोगे तो मोमेंटम के लिए याद रखना उसको डेल डेल एक्स करना है और दोनों तरफ आई एच क्रॉस कर देना है मल्टीप्लाई मोमेंटम में और एनर्जी में क्या करना है जानते हो यहाँ पर भी डेरिवेटिव लेना है पर टी के रिस्पेक्ट में एनर्जी में किसके रिस्पेक्ट से डिफरेंशिएशन करना है ठीक है बोलो ठीक है सेम करो चलो क्या है बोलो बोलते रहो ए जैसा है बैठेगा ही नहीं बैठेगा सेम ही है देखो मल्टीप्लाई अभी मल्टीप्लिकेशन टर्म क्या होगा बोलो ऊपर वाला जो ये वाला है इसका डेरिवेटिव होगा बोलो आई ओमेगा माइनस आई ओमेगा समझ में आया. ठीक है अभी दोनों तरफ से आई एच क्रॉस से मल्टीप्लाई कर दो लास्ट बार ये करना मोमेंटम में जब हम कर रहे थे ना उधर मोमेंटम में याद रखना फर्स्ट स्टेप है ये वेव फंक्शन लिखना है उसके बाद डिफरेंशिएशन करना है विथ रेस्पेक्ट टू एक्स उसके बाद दोनों तरफ को मल्टीप्लाई करना है माइनस आई एच क्रॉस से मोमेंटम में किसके साथ मल्टीप्लाई करना है माइनस बोलो आई एच क्रॉस से पर एनर्जी ऑपरेटर कर रहे हैं उसमें मल्टीप्लाई कर रहे हैं कौन सा टर्म से प्लस आई एच क्रॉस. तीनों स्टेप फर्स्ट ये वेव फंक्शन लिखना है इसके बाद यहाँ पर टी के रेस्पेक्ट में इसे डिफरेंशिएशन करना है दोनों तरफ आई एच क्रॉस से मल्टीप्लाई करना है तो हम मल्टीप्लाई कर दे बोलो तो क्या होगा माइनस आई ओमेगा एंड आई एच क्रॉस इंटू ई टू द पावर दिस टर्म जो भी है लिखोगे तो ये टर्म क्या बचेगा बोलो मल्टीप्लाई करने के बाद ये वाला आई स्क्वायर का वैल्यू कितना है माइनस वन ए एच क्रॉस ई टू द पावर. हाँ तो क्या होगा देखो ए होगा नहीं देखो ए ओमेगा एच क्रॉस ए क्यों नहीं होगा ये वाला टर्म और ई टू द पावर ये वाला टर्म क्या है ये अच्छा ओम साई एक्स टी. तो क्या होगा अभी इधर एच क्रॉस ओमेगा उसके साथ क्या होगा साई एक्स टी. हाँ ठीक है तो देखो लेफ्ट हैंड साइड में क्या था बताओगे
बताओ लेफ्ट हैंड साइड में क्या था? आई एच क्रॉस डेल डेल टी साई एक्स पी. आई एच क्रॉस डेल डेल टी साई एक्स टी. राइट हैंड साइड में क्या था? एच क्रॉस ओमेगा साई एक्स टी. अभी बताओ ये साई एक्स टी चीज क्या है? सॉरी एच क्रॉस ओमेगा चीज क्या है? आई एच क्रॉस डेल डेल टी. आई एच क्रॉस डेल डेल टी एनर्जी. एनर्जी. So this is energy. E, ये प्रूफ किए थे परसो? Yes, ma'am. प्रूफ किए थे एनर्जी इक्वल टू एच क्रॉस ओमेगा होता है? किए थे नहीं किए थे? तो हम बताए थे हर एक दिन. देखो हर एक लेक्चर उससे दूसरे से जुड़ा हुआ है तो एच क्रॉस ओमेगा ये भी दिया जा सकता है एमसीक्यू में. एनर्जी इज व्हाट? H cross omega, different different thing, and momentum equal to what? Not a momentum H operator. Momentum equal to H cross k. Energy equal to n e equal to H cross omega, p equal to H cross k. ये भी दिया जा सकता है. तभी बोलो ये जो है e का value क्या है? देख के बताओ. इस side को देखो. इस साइड को देखो और बोलो आई एच क्रॉस डेल डेल टी. माइनस हमारा कहां से आया? इधर माइनस हम लिखे आई एच क्रॉस डेल डेल टी. ऑपरेटर है ना तो इसलिए एनर्जी ऑपरेटर. दिस मींस टोटल एनर्जी ऑपरेटर. व्हाट इज दिस? आई एच क्रॉस डेल डेल टी. इज इट डेल टी? दिस इज द टोटल एनर्जी ऑपरेटर. एनर्जी ऑपरेटर ही दिया रहेगा, टोटल नहीं लिखा रहेगा. एनर्जी ऑपरेटर क्या है बोलो? फॉर्म क्या है देखे बताओ. आई एच क्रॉस डेल डेल टी. हाँ अभी मोमेंटम ऑपरेटर का वन डायमेंशन बताओ. माइनस एच क्रॉस बाय आई डेल डेल एक्स. माइनस एच क्रॉस आई की आई क्या भाग जाएगा? मैम एच क्रॉस बाय आई. हाँ तो ये देखो सिमिलरिटी है, ये ऐसे भी याद रख सकते हो. ऐसे याद रखना तुम लोगों का सुवे देखो इजियर होगा. वो भी तो एक फॉर्म है, कोई बात नहीं है. इधर पर आई एच क्रॉस एनर्जी में माइनस है, इधर माइनस है. नो मैम. नो मैम. मोमेंटम में माइनस है तो ये याद रखना कंपैरेटिवली इजियर है कि नहीं? यस मैम. एनर्जी में टी है, मोमेंटम में एक्स है. दोनों में आई एच क्रॉस है पर मोमेंटम में माइनस है तो एनर्जी ऑपरेटर आई एच क्रॉस डेल डेल टी है और मोमेंटम ऑपरेटर माइनस आई एच क्रॉस डेल डेल एक्स है. तो ऐसे कंपैरिजन करके याद रखने के लिए हम बोल रहे हैं. और इसका तो दूसरा फॉर्म एक ही है, जानते हो कि एच क्रॉस आई बाय एच क्रॉस बाय आई डेल डेल एक्स. वो भी तो एक फॉर्म है, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके लिए. तो टोटल एनर्जी ऑपरेटर हुआ ये कौन सा एनर्जी ऑपरेटर? टोटल एनर्जी ऑपरेटर. समझ में आया? यस मैम. हाँ अभी और ये हुआ मोमेंटम ऑपरेटर वन डायमेंशन में. अभी दो टर्म याद में रखो. हाँ हैमिल्टोनियन. एक्चुअली ये तुम लोगों का क्लासिकल मैकेनिक्स में था तो बाकी सिलेबस में अभी नहीं है. हैमिल्टोनियन ऑपरेटर ये एक ऑपरेटर है. हाँ याद रखना हैमिल्टोनियन ऑपरेटर. एच बोला जाता है उसके माथे पे ऐसा होता है, मतलब ऑपरेटर फॉर्म. ये कौन सा जानते हो? काइनेटिक एनर्जी. हैमिल्टोनियन एक्चुअली है, हैमिल्टोनियन एक्चुअली है काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी, टोटल एनर्जी. हैमिल्टोनियन क्या है बोलो? काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी. तो ये टोटल एनर्जी की तरह बिहेव करता है. क्या करता है हैमिल्टोनियन? हैमिल्टोनियन बिहेव्स लाइक व्हाट बोलो? दोनों एनर्जी. ठीक है तो हैमिल्टोनियन ऑपरेटर हम लिख रहे हैं, ये भी दिया जा सकता है हैमिल्टोनियन ऑपरेटर इज. अभी काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर बोलो, थ्री डायमेंशन में ही बोलो. काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर बोलो या सकते हैं माइनस एच क्रॉस बाय टू एम एच क्रॉस स्क्वायर. एच क्रॉस कहां से आया? इसके माथे तो स्क्वायर है. Yes, ma'am. Minus h cross square by 2m into grad square. ठीक है. और potential energy operator
ठीक है, भी भी के ऊपर ऐसे दे देना पोटेंशियल एनर्जी, मतलब ये जो है इसका ऑपरेटर फॉर्म एक्चुअली ये तो तुम्हारा एम जी एच ऐसा होता है पोटेंशियल एनर्जी, तो ये ऐसे लिख सकते हो पोटेंशियल एनर्जी ऑपरेटर भी के ऊपर ऐसे हैड देके लिख सकते हो। और ऐसा भी नहीं लिखोगे तो ऐसा कुछ बुक में ऐसा भी होता है कि भी को ऐसे ही भी को लिखा जाता है, ठीक है भी एक मिनट, ऐसे भी को करके छोड़ दिया जाता है, क्योंकि क्योंकि देखो भी क्या है, एमजीएच है ना, पोटेंशियल एनर्जी क्या है एमजीएच है, तो मतलब लेंथ है, मानो एक्स जैसा है एमजीएक्स लाइक दिस, वो नहीं रहा एक मिनट, पोजीशन हम समझा रहे हैं इसीलिए तुम लोगों को, पोजीशन ऑपरेटर एक्स क्या है, मानो पोजीशन, तो एक्स क्या है बोलो, पोजीशन एक्स क्या है, पोजीशन कोऑर्डिनेट, इसका हम ऑपरेटर साइन ले तो ये सेम ही रहता है, क्या रहता है सेम रहता है ऑपरेटर साइन, उसका चेंज नहीं, उसका फॉर्म ऐसे ही रहता है, तो इसीलिए ना तो पोटेंशियल एनर्जी है क्या mgx लिख सकते हैं बाय mgh, h मतलब x ही तो जैसे पोजीशन, तो वो ये उसमें कोई चेंज नहीं है, इसीलिए इसका ऑपरेटर फॉर्म कोई दूसरा नहीं है, मतलब पोटेंशियल एनर्जी जो है उसका ऑपरेटर, उसको इसीलिए इसको ऐसे भी कभी कभी लिखा जाता है, समझ में आया, तो ये कभी कभी मानो ये पोटेंशियल एनर्जी फॉर्म ये लिख सकते हो आर टी लिख सकते हो इसके जगह पे, आर टी मतलब ये फंक्शन हम ब्रैकेट में डाल दिए, तो ये वन डायमेंशनियन ऑपरेटर हो गया, मतलब इसका कोई चेंज नहीं है, भी का कोई चेंज नहीं है, क्योंकि भी एक्स के ऊपर है, टाइम के ऊपर है, फंक्शन ऑफ स्पेस एंड टाइम, तो उसका फॉर्म एक जैसा ही है, तो ये हैमिल्टोनियन लिख सकते हो ऐसे थ्री डायमेंशन में, वन डायमेंशन में बोलो तो हैमिल्टोनियन ऑपरेटर इन वन डायमेंशन क्या होगा बोलो, माइनस माइनस एच प्लस बाय टू एम डेल स्क्वायर डेल टू बाय डेल एक्स स्क्वायर प्लस वी एक्स टी, बोलो समझ में आया, यस मैम, तो ये हुआ हैमिल्टोनियन ऑपरेटर इन विच डायमेंशन, वन डायमेंशन, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर इन थ्री डायमेंशन, देखो हर एक प्रॉब्लम, मतलब ये हर एक में से प्रॉब्लम आ सकता है, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर इज करके दिया गया, ये भी फॉर्म दिया जा सकता है, ये भी फॉर्म दिया जा सकता है, तो हर एक कुछ जो हम इसमें कर रहे हैं व्हाइट बोर्ड में सब फोटो वोटो लेके रखो, नहीं तो बहुत ही प्रॉब्लम होगा, हम पीपीटी से नहीं पढ़ा रहे क्योंकि ये सब पीपीटी में ऐसे दिखा के होगा कुछ नहीं, डायरेक्टली ये सब ऑपरेटर आएगा, देखो हम एक बार बता दे रहे हैं क्या क्या किए, देखो नहीं तो फोटो ले लो, नहीं लिए हो तो मैम ये सब भेज दीजिए ना, मैम लिख रहे हैं, लिंक बना के, मैम लिंक बना के, लिंक बना के या फिर देखिए शेयर के आगे में तीन डॉट है ना, हम तो क्लीन कर देते हैं ना उसीलिए, तो और भी तो कुछ पढ़ाना है यार, मैम फिर से आ जाएगा क्लीन करने के बाद भी, हाँ हाँ देखिए तो सेट आर्मी पहले सुनो, इसको पहले शेयर करते हैं जो जितना तक हुआ है, हाँ ठीक है, अभी शेयर अभी बाकी है, 14 पेज है, तो हम और होगा 20 तक तो हुआ था, एक के बाद एकदम लास्ट में शेयर करेंगे, तो इतना तक हैमिल्टोनियन ऑपरेटर भी हो गया, ठीक है तो हैमिल्टोनियन ऑपरेटर हो गया, अभी एक बार एक चीज हम बता दे रहे हैं, एक एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर है, क्या है एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर क्या है वो बोलो, एल इक्वल टू जानते हो, ये जानते हो नहीं जानते हो, यस मैम, एंगुलर मोमेंटम क्या है, एल इक्वल टू आर क्रॉस पी, तो एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर आ गया, तो क्या करोगे, तो कौन सा ऑपरेटर जानना है, कौन सा ऑपरेटर जानते हो तो एंगुलर मोमेंटम निकाल सकोगे, कौन सा ऑपरेटर है ये, मोमेंटम, मोमेंटम लिनियर मोमेंटम, लिनियर मोमेंटम जानोगे तो एंगुलर मोमेंटम जानोगे, हम झट से बता दे रहे हैं हाउ टू प्रोसीड,
अच्छा r, r का वैल्यू बोलो, r क्या है? x of i cap plus y of j hat x plus j hat y plus k hat z, ठीक है? p क्या है? i hat px plus j hat py plus k hat pz, है कि नहीं? L इक्वल टू क्या है? R क्रॉस P, बोलो डिटरमिनेंट में बोलो. क्या लिखे बोलो? फर्स्ट में क्या लिखेंगे? I ठीक है. हाँ I hat लिख नहीं रहा. I hat then k hat. उसके बाद k hat. उसके बाद नीचे वाला लाइन में x y z x y z next px py px py हुआ. तो एंगुलर मोमेंटम का x कंपोनेंट बताओ क्या है? इसको इसको छोड़ो, क्या बोलो क्या है? वाई पी जेड माइनस जेड पी वाई. जेड पी वाई ठीक है. सिर्फ सुनो, ठीक से समझो. एल एक्स लिखोगे, हम एल एक्स हैट लिख दिए है ऑपरेटर, तो इतना तक लिखे हैं. तुम एल लिखोगे ना डायरेक्ट, तो आई हैट लिखोगे सामने प्लस ये टर्म हुआ, प्लस क्या करोगे जे हैट जो मिलेगा वो, प्लस के हैट जो मिलेगा वो, तो वो होगा टोटल एल. पर हम यहाँ पर डायरेक्टली लिख दिए है एलेक्स हैट, तो एलेक्स हैट क्या है? वाई पी जेड माइनस जेड पी वाई. हम इधर आ रहे एलेक्स हैट क्या है बोलो? वाई पी जेड माइनस जेड पी वाई, ये है ना. देखो इसका हम फॉर्म बैठा रहे Lx hat, इसका ये जो फॉर्म है, तो मतलब ये तो ऑपरेटर फॉर्म में आया क्या अभी तक? मोमेंटम सिर्फ लिखे है तो मोमेंटम को ऑपरेटर फॉर्म बिठाओगे तब ना होगा. हाँ यस मैम. तो हाँ, तो pz का ऑपरेटर फॉर्म बोलो मुझे. h क्रॉस i डेल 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 ऑफ डेल z, तो h क्रॉस i बाय i को बाहर करें. y of del del z minus z of इधर del del y. ऐ और एक चीज हम बता रहे, तुम लोग जो गलती करते हो, ये y को इस तरफ मत लिख देना, y को लेफ्ट में लिखना है और z को इधर ही लिखना है. समझ में आया? इसको ऐसे करो, x cross by i y del del z minus z del del y. So this is what? Angular momentum operator in LX component. LY component क्या है? बोलो. इधर देख के बोलो. Actually देखो, इधर बीच में जब होता है ये वाला, तो तब क्या होता है? एक माइनस साइन आता है ना? Yes ma'am. तो माइनस साइन को हम नहीं लेंगे. माइनस साइन को हम नहीं लेंगे इस तरह, तो उसको ले ही लेने से कौन सा तरफ से लिखना होगा मुझे? ZPX minus XPZ. ZPX minus XPZ क्या होगा? ZPX minus XPZ बोलो. इसका फॉर्म क्या है? H cross by I को बाहर निकाल दो. और कोई कोई जगह पे सुनो, कोई कोई यहाँ पर क्या होगा? H cross by I के जगह पे क्या लिख सकते हो? I से मल्टीप्लाई कर दो, I square लिखो, नीचे I लिखो, तो क्या होगा? माइनस I H cross क्या होगा? मानो एंगुलर मोमेंटम में ये फॉर्म नहीं है, तो क्या कौन सा फॉर्म हो सकता है क्वेश्चन में? और एक फॉर्म माइनस I H cross. हाँ, वो याद रखना. तो अभी देखो एल वाई का फॉर्म क्या है? H cross by I बाहर क्या होगा? Z बोलो. Z डेल डेल एक्स माइनस एक्स डेल डेल जेड. ठीक है.
ठीक है? यस मैम। तो ऐसे ही कर सकोगे ना एलजेड वाला पार्ट? यस मैम। ठीक है, तो तुम लोगों का आज का ऑपरेटर्स चैप्टर खत्म। तो ये है डिफरेंट ऑपरेटर्स। ऑपरेटर्स में क्या है? मोमेंटम ऑपरेटर, मतलब लिनियर मोमेंटम। लिखा नहीं रहेगा क्वेश्चन में लिनियर मोमेंटम, लिखा हो तो ठीक है, नो कंफ्यूजन, पर सिर्फ मोमेंटम आया तो ये एंगुलर मोमेंटम कर मत देना, जीरो मिल जाएगा। ठीक है, सिर्फ मोमेंटम ऑपरेटर मीन्स लिनियर मोमेंटम ऑपरेटर एंड दैट इज एच क्रॉस बाय एल डेल एक्स और माइनस आई एच क्रॉस डेल एल एक्स। तो दो जो फॉर्म है ये याद में रखना। उसके बाद काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर हुआ उसके साथ, ठीक है। उसके बाद हम डिराइव किए क्या? टोटल एनर्जी ऑपरेटर। टोटल एनर्जी ऑपरेटर क्या है बोलो? ई इक्वल टू व्हाट? आई एच क्रॉस डेल डेल टी। याद रखना आर बाय और मोमेंटम ऑपरेटर में माइनस आई एच क्रॉस डेल डेल एक्स होता है। तो उसके बाद हम आए हैमिल्टोनियन ऑपरेटर। हैमिल्टोनियन ऑपरेटर दैट इज टोटल एनर्जी ऑपरेटर। व्हाट इज द हैमिल्टोनियन ऑपरेटर? काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी क्या है? माइनस एच क्रॉस स्क्वायर बाई टू एम ग्रेड स्क्वायर प्लस वी आर टी, मैंने वो पोटेंशियल एनर्जी पार्ट हुआ दोनों का सम। और वन डायमेंशन में क्या होगा? वी आर टी को वी एक्स टी करोगे और उसको माइनस आई एच क्रॉस स्क्वायर बाई टू एम डेल टू बाई डेल एक्स स्क्वायर करोगे। और एक टर्म हमें बताना है, लैग्रेंजियन। ये भी एक ऑपरेटर फॉर्म दिया जा सकता है। ये जानते हो काइनेटिक एनर्जी माइनस पोटेंशियल एनर्जी है, क्या है? इसको बोला जाता है लैग्रेंजियन ऑपरेटर। सॉरी, इसको ऐसे समझ में नहीं आएगा, तुम सोचोगे कि ये एंगुलर मोमेंटम नहीं, ये है लैग्रेंजियन। एक्चुअली दोनों को ना एल से ही दिखा जाता है, लैग्रेंजियन एल एल लैग लिख रहे एल लैग्रेंजियन, ये बोला जाता है लैग्रेंजियन। लैग्रेंजियन ऑपरेटर, लैग्रेंजियन ऑपरेटर। ये हैमिल्टोनियन लैग्रेंजियन के बीच में डिफरेंस है। लैग्रेंजियन इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी माइनस पोटेंशियल एनर्जी। तो क्या करोगे? सेम चीज ही करोगे पर बीच में माइनस। हैमिल्टोनियन ऑपरेटर का सेम चीज, बीच में माइनस, दैट इज लैग्रेंजियन ऑपरेटर। बोल दिए क्योंकि कभी कौन सा ऑपरेटर आ जाए तो प्रॉब्लम है तुम लोगों का। ठीक है, और सुनो, पोटेंशियल एनर्जी के जगह पे यहाँ पर कभी कभी पोटेंशियल एनर्जी को टाइम भी नहीं लिखा जा सकता, तो कभी कभी वी आर भी लिखा जाता है। ठीक है, तो वी आर लिखना था पोटेंशियल एनर्जी। हाँ, पोटेंशियल एनर्जी क्या है? वी आर, माने वी आर टी भी नहीं कभी कभी हो सकता है और कभी कभी वी आर भी हो सकता है। तो देख लेना, कोई एक ही बात है, प्रॉब्लम कुछ नहीं है। और सुनो, और एक मुझे बोलना है जो, हाँ वो है, तुम लोगों का लास्ट दिन हम हाइजेनबर्ग अनसर्टेंटी वो भेज देंगे, पीपीटी नहीं भेजे हम। एक्चुअली मेरा आज इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है, हाँ दोपहर को, तो हम थोड़ा बिजी है, उसके बाद हम भेज देंगे। तो अनसर्टेंटी प्रिंसिपल में था, तुम लोगों को याद देने के लिए हम बोल रहे डेल्टा एक्स डेल्टा पी एक्स, ये आता है। हाँ, ग्रेटर देन इक्वल टू एच क्रॉस, क्या बोलो? ये हाइजेनबर्ग अनसर्टेंटी प्रिंसिपल। पर ये जो प्रॉब्लम जब है ना, मतलब ये हाइजेनबर्ग अनसर्टेंटी प्रिंसिपल का बहुत सारा मॉडिफिकेशन हुआ है, और जो प्रॉब्लम तुम लोगों को हम देंगे देखना, उसमें ये दे लिखा गया है डेल्टा एक्स डेल्टा पी एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू एच क्रॉस बाई टू, ऐसा करके कैलकुलेशन, माने मतलब मैथमेटिकल जो प्रॉब्लम दिया गया है ना, तो उसका कैलकुलेशन ये पकड़ के किया गया है। एक्चुअली इसका मॉडिफिकेशन है ये वन ये, पर एक्चुअली हाइजेनबर्ग अनसर्टेंटी प्रिंसिपल इज बताना है, तो ये बताना है दिस इज हाइजेनबर्ग अनसर्टेंटी प्रिंसिपल। हाँ, पर ये है मॉडिफाइड फॉर्म, एंड इसमें ये बहुत सारा बुक्स में ऐसा किया गया है, तो ये पकड़ के किया गया है। तुम ये पकड़ के भी करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मार्क्स नहीं कटा जाएगा, पर ये तो एमसीक्यू है ना, तो एमसीक्यू में आंसर दिया रहेगा। तो ज्यादा से ज्यादा बुक में क्या किया गया है, उसका जो मॉडिफाइड टर्म है उसको लेके मैथमेटिकल कैलकुलेशन किया गया है। तो हम जब भेज देंगे पीडीएफ, तो उसमें देख लें ये डिफरेंस, ये नोट डाउन करके रखो कि ये डिफरेंस है। जब हाइजेनबर्ग अनसर्टेंटी प्रिंसिपल बोले तो ये है, पर उसका जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन जब हम कर रहे हैं तो ये है। और एक कम्यूटेटर, कम्यूटेटर अभी एक सुनो ना, आज आज ज्यादा हो रहा है क्या? करोगे 10-15 मिनट? प्रीवियस स्लाइड, प्रीवियस स्लाइड बोलो। नहीं मैम, लिख रहे थे इसलिए। सुनो, कल भी एक क्लास लेंगे, नहीं तो खत्म नहीं होगा। हम ना ऐसे ही जा, मैंने
तुम लोग क्या चाहते हो बोलो, कोई ऐसे डेरिवेशन नहीं करके जस्ट बता देने से अच्छा होता क्या? मिस डेरिवेशन आता है क्या एग्जाम में? ना नहीं आता तो है, ये सब तो बहुत इम्पोर्टेंट है। इस बार आएगा कि नहीं आएगा दो मार्क्स के लिए पता नहीं, मतलब हम सिर्फ ऑपरेटर बोल दे ये है तो ये याद कर लोगे इसमें, मतलब याद कर लोगे हम ज्यादा नहीं बोले तो? नहीं मैम यही ठीक है, समझ में आ रहा है अच्छे से। मतलब तुम लोगों का मैंने इसका बाद वाला जो पार्ट है हम सिर्फ बता दे एमसीक्यू में ये आंसर है, ये आंसर है, वो आंसर है, मतलब तुम लोगों को अच्छा लगेगा क्या याद रखना? इसीलिए बता रहे हैं ये सब, नहीं तो तुम लोगों को तो इंटरेस्ट चला जाएगा सब्जेक्ट का, इसलिए शॉर्ट में ही हम बता रहे हैं। मतलब ये पोर्शन से बहुत क्वेश्चन आता है इसलिए हम डेली डिराइव कर रहे हैं इसको। देखो और एक कम्यूटेटर है हम बता ही दे रहे हैं क्योंकि खत्म कब सिलेबस होगा नहीं होगा पता नहीं, कम्यूटेटर ठीक है। रखो देखो लिखाई मेरा तो उन हैंड राइटिंग है, इधर उधर हो ही सकता है। कम्यूटेटर टीओ कम्यूटेटर ठीक है, कम्यूटेटर देखो एक हम डिराइव कर रहे हैं, एक मिनट। ओ जो बताना ही भूल गए वो तो है, उसको छोड़ो हम एक जल्दी जल्दी बता रहे हैं, इसको बाद में करते हैं। आइगन वैल्यू आइगन वैल्यू इक्वेशन ये ठीक से समझो, आइगन वैल्यू इक्वेशन ठीक है। आइगन वैल्यू इक्वेशन क्या है? आइगन वैल्यू इक्वेशन ऐसा है, ए हैट इज एन ऑपरेटर, इट इज ऑपरेटिंग ऑन ए गिवन फंक्शन एफ एक्स, आफ्टर ऑपरेशन आई एम गेटिंग सम कॉन्स्टेंट सी अगेन दैट फंक्शन, दिस इज नोन एज आइगन वैल्यू इक्वेशन। आइगन वैल्यू इक्वेशन ए हैट इज एन ऑपरेटर, इट इज ऑपरेटिंग ऑन ए गिवन फंक्शन एफ एक्स एंड आफ्टर ऑपरेशन आई एम गेटिंग सम कॉन्स्टेंट विद सम फंक्शन, सो दिस इज नोन एज आइगन वैल्यू इक्वेशन। एक्चुअली क्या है हम बता रहे थे इससे पहले, डी डी एक्स एक्स स्क्वायर के ऊपर ऑपरेट करेगा तो क्या होगा, क्या होगा 2x. तो ये फंक्शन क्या हुआ, सेम रहा, यहाँ पर एक्स स्क्वायर था इधर x है, फंक्शन क्या हुआ, फंक्शन क्या हुआ बोलो, चेंज। तो कभी भी जब ऑपरेटर ऑपरेट करता है एक फंक्शन के ऊपर तो फंक्शन चेंज हो जाता है, पर देखो ये आइगन वैल्यू इक्वेशन में नहीं है, एक ऑपरेटर है ए हैट जो एफ एक्स के ऊपर ऑपरेट किया उसके बाद भी एफ एक्स क्या हुआ, सेम रहा ना, एफ एक्स क्या हुआ सेम है, ऑपरेटर ऑपरेट कर रहा है पर एफ एक्स चेंज नहीं हो रहा है, एफ एक्स एफ एक्स ही रह रहा है, उसके साथ कुछ कॉन्स्टेंट वैल्यू आ रहा है, सो दैट इज आइगन वैल्यू इक्वेशन। एंड वट इज दिस, एफ एक्स इज नोन एज आइगन फंक्शन, रिमेंबर दिस वन, एफ एक्स इज नोन एज आइगन फंक्शन है कि नहीं, और आइगन फंक्शन है तो सी का वैल्यू हम बता रहे, इसका है आइगन वैल्यू, ये इसका नाम क्या है, आइगन वैल्यू। तो एक इक्वेशन दिया रहेगा उसका बोला जाएगा कि, मतलब एक ऑपरेटर फंक्शन दिया जाएगा बोला जाएगा आइगन वैल्यू निकालो, हम बता रहे तुम्हें जस्ट लास्ट ये कर रहे, आज नहीं बोला मेरा गले में भी दर्द है। डी टू बाई डी एक्स स्क्वायर ई टू द पावर फोर एक्स के ऊपर ऑपरेट किया, बोला जाएगा ई टू द पावर फोर एक्स हाँ के ऊपर ऑपरेट कर रहा है, आइगन फंक्शन इज व्हाट, आइगन फंक्शन नट मतलब फंक्शन इज ई टू द पावर फोर एक्स, ऑपरेटर इज दिस, व्हाट इज द आइगन वैल्यू, इफ इट इज आइगन वैल्यू इक्वेशन देन फाइंड आउट द आइगन वैल्यू, देन करो डिफरेंशिएशन करो क्या होगा बोलो, है कि नहीं बोलो। यस मैम, यस मैम आया। तो ये देखो तो ये जैसा इक्वेशन हुआ, ये हुआ कि नहीं हुआ, हुआ। तो e टू द पावर फोर एक्स की क्या नाम है इसका, इस फंक्शन का आइगन फंक्शन ठीक है। और 16 क्या है, आइगन वैल्यू, आइगन वैल्यू ठीक है। तो ये याद रखना 16 है क्या,
आइगन वैल्यू, आइगन वैल्यू आई टू द पावर 4x, आइगन फंक्शन, आइगन फंक्शन। तो सुनो एमसीक्यू में ये बहुत बार आया है, पहले पिछला पिछला बार में, एक ऑपरेटर दिया जाएगा, एक फंक्शन दिया जाएगा, इफ इट इज द आइगन फॉलो द आइगन वैल्यू इक्वेशन फाइंड आउट द आइगन वैल्यू। ठीक है, आइगन वैल्यू निकालने के लिए बोला गया है, तो देखोगे पहले ये हो रहा है, और ये भी दिया जाता है इट इज आइगन वैल्यू इक्वेशन और नॉट। एक ऑपरेटर दिया जाएगा, एक फंक्शन दिया जाएगा, बोला जाएगा इट इज आइगन वैल्यू इक्वेशन और नॉट, चेक, एंड इफ इट इज आइगन वैल्यू इक्वेशन व्हाट इज द आइगन वैल्यू। ठीक है, ये दो मार्क्स के लिए दिया जा सकता है, एक चेकिंग के लिए एक मार्क्स, आइगन वैल्यू इक्वेशन और नॉट, एंड इफ इट इज द आइगन वैल्यू इक्वेशन देन व्हाट इज द आइगन वैल्यू। समझ में आया? यस मैम। ठीक है, और सुनो वो वाला पार्ट ना हम आज दिए थे ना ऑपरेटर्स, और ये भूल गए थे, आइगन वैल्यू भी बता दिया आज और नहीं कर रहे, एक कल का डेट बताओ, एक मिनट, मेरा तो चार्जर चला जा रहा है लैपटॉप के, एक मिनट रुको। मॉड्यूल है? यस मैम। ठीक है, देखो तो इसको ये एक टाइम बताओ, हम कल भी लेना है क्लास, कल कल में जो पोर्शन है कम्यूटेटर जो पार्ट है उसमें तो बहुत क्वेश्चन आता है, कल करेंगे कम्यूटेटर और उसके साथ करेंगे कम्यूटेटर करेंगे या श्रोडिंगर वेव इक्वेशन करा देंगे, कल श्रोडिंगर वेव इक्वेशन कराएंगे और एप्लीकेशन ऑफ श्रोडिंगर वेव इक्वेशन करेंगे, तो क्वांटम खत्म हो जाएगा। ठीक है, क्वांटम खत्म हो जाएगा, नेक्स्ट वीक में जो दिन मिलेगा उसमें स्टैटमैक करा देंगे, स्टैटमैक भी ऐसे करेंगे व्हाइट बोर्ड पे। कल बोलो कौन से टाइम में लेना है, 10 बजे? अभी ट्यूशन पढ़ के करोगे क्या, बोलो सामने में तो है, तो कितना टाइम बताओ, मुझे तो एक टाइम देना है, नहीं तो फिजिक्स में फेल हो मेरा जिम्मेदारी नहीं है, हम वैसे ही पढ़ा देंगे एक जैसे जैसे एक एक करके। हाँ, हम तो डिराइव करके करके पढ़ा रहे हैं, तो पढ़ाने का जरूरत नहीं है, मुझे एक्स्ट्रा क्लास लेने का भी जरूरत नहीं, तुम लोग 11 बजे से करिए ना मैम, तो सभी का पूछो 11 बजे सभी फ्री है? नो मैम, 10 बजे ठीक है। नहीं नहीं, उसका उसके साथ ऐसा रिवेंज मत लो, मतलब 11 बजे खाली हो तो बोलो, मेरा प्रॉब्लम नहीं है, हम चाहते हैं सभी स्टूडेंट्स रहे। 11 बजे प्रॉब्लम? नो मैम। नो मैम, किसी का कुछ भी प्रॉब्लम नहीं? तो 11 AM किसी का कोई प्रॉब्लम नहीं है तो? नो मैम। नो मैम। ठीक है, तो 11 AM टुमारो अगेन आई विल टेक द क्लास। ठीक है, ओके मैम। ओके मैम। लोग रहो क्योंकि एक एक दिन में बहुत सारा कुछ हो जा रहा है ना, तो नहीं रहोगे तो प्रॉब्लम होगा, और कल कोशिश करेंगे क्वांटम खत्म कर देने के लिए। ठीक है, ओके मैम। हाँ, और ये बोलो तो शेयर करें, ये इसको यहाँ पर तुम लोग तो देख पा रहे हो स्क्रीन, यहाँ पर शेयर कर दे।
ये वाला व्हाइट व्हाइट बोर्ड में जो किया शेयर शेयर करने के बाद होता हो क्या रहा है देख रहे हैं। अच्छा कॉपी लिंक करें, कॉपी कहाँ से आया? रेस्ट्रिक्टेड पीपल तो नो, रेस्ट्रिक्टेड नहीं होगा। एनीवन ऑफ द इंटरनेट विद दिस लिंक कैन व्यू, डन करें। अच्छा कॉपी करें, लिंक कॉपीड, डन। हाँ तो पहले तो हम मेरा मेल में सेंड करते हैं, एक मिनट, मेल कहाँ गया मेरा, मेल में कंपोज करें, पहले मेल में लेते हैं, व्हाट्सएप में इधर से। मैम क्लासरूम में शेयर कीजिए ना, क्लासरूम में। हाँ चैट बॉक्स में, तुम लोग आ गया, अपने आप आ जाता है तो ठीक है, जो नहीं है उसके लिए भी हम कर रहे हैं। देखिए एक मिनट, कंट्रोल वी सेंड, एक मिनट। फोर्टीन का क्या हुआ? फोर्टीन आज नहीं आया, फोर्टीन कैसे समझ में आएगा कुछ? फोर्टीन को, फोर्टीन एब्सेंट भी बहुत ज्यादा करता है। तुम लोगों का ग्रुप में हम भेज रहे हैं, भेजे हो वो? हाँ भेज भी दिए, सेंड कर दीजिए एक बार। अब हम लिंक सेंड कर दिए क्योंकि तुम्हें ये लिंक लिंक हम सेंड किए ना, लिंक के लिए वो जैमबॉट वाला ये चाहिए तुम लोगों का, एक ऐप्स डाउनलोड करना बोला इंटरनेट, तुम तो पीडीएफ में कर दियो। अच्छा बहुत ही अच्छा, और भी अच्छा, ठीक है इससे पता चल जाएगा सब कुछ जो क्लास की हो, ठीक है बहुत अच्छा। चलो और कल 11 बजे, ठीक है सभी लोग रहना, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है सभी लोग रहने की कोशिश करो। हाँ Yes, बहुत ही इमरजेंसी नहीं हो तो, क्योंकि एकदम सर पे एग्जाम है तो हम ऐसे हम नोट भेज देंगे तो देखना, नोट से वैसे समझ नहीं पाओगे ज्यादा क्योंकि ये बहुत इफेक्टिव है व्हाइट बोर्ड वाला डिस्कशन, है कि नहीं? Yes, ma'am. ठीक है हाँ बोलो मैम। 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन में किस तरह से क्वेश्चन देगा उसपे? तो हमें भी तो कुछ नहीं है पता है 2 मार्क्स में क्या होगा, कैलकुलेशन न्यूमेरिकल व्यूमेरिकल हो सकता है और क्या, समझ में आया? पीडीएफ सेंड करना नहीं है ना? पीडीएफ ऐसा तो होगा नहीं, लग रहा है तो हमें कैलकुलेशन करके तुम्हें आंसर देना होगा और क्या। मैम सारे एमसीक्यू है ना? हाँ मैम सारे एमसीक्यू है ना? हाँ सारे तो एमसीक्यू है, एमसीक्यू में तो क्या होगा पता नहीं, अपलोड होगा हमें पता नहीं, हमें कुछ भी नोटिस नहीं है। तुम लोगों का सुनो ना, तुम लोगों का तो एग्जाम है एक मॉक है ना? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जैसा, तो तब मल्टीपल ही होगा, कुछ अपलोडिंग नहीं करना है। मतलब तुम जैसे करोगे, हाँ तुम जैसे एग्जाम होगा मॉक में वैसे ही फाइनल में होगा, तो कल ही पता चल जाएगा तुम लोगों को, कल नहीं तो परसों। मैम आपने जो पीडीएफ भेजा ना ग्रुप में, हाँ बापा लिखा था फोटो अपलोडिंग, बापा क्या A4 साइज के फोटो अपलोड करना है या कैमरा ऑन करके रहना है? क्या कौन बोला है? मैम आपने एक पीडीएफ दिया था ना तब उसके ऊपर था फोटो अपलोडिंग मैंडेटरी। वो एक्चुअली होता क्या है ऑनलाइन एग्जाम में ना जो होता है, तो वो प्रोसीड्योर तुम्हें मॉक से पता चल जाएगा, मतलब तुम्हारा फोटो के साथ मैच होगा, बहुत सारा कुछ होता है। मतलब जब एक ऑनलाइन एग्जाम होता है ना, बहुत सारा ऑल इंडिया लेवल पे होता है, तब उधर आधार का एक नंबर रहता है, आधार का एक नंबर के साथ आधार का जो फोटो है तुम्हारा फोटो ऑनलाइन कैच हो जाएगा कैमरा से, और उधर वो मैच होगा तभी एग्जाम देने माने दे पाता है स्टूडेंट्स और कैंडिडेट। फोटो के अपलोड करना होगा मैम, फोटो के अपलोड करना होगा, ऑलरेडी हो जाता है। एक मिनट रुको।
एग्जाम स्टार्ट होने से पहले एक फोटो क्लिक करना आता है जो कंप्यूटर खुद ही वीडियो खुद ऑन हो जाएगा तुम्हारा क्वेश्चन पेपर में जब जाओगे ना उसका जो सिस्टम रहेगा उसमें और तुम फोटो मतलब तुम्हारा फोटो हो सकता है फोटो अपलोडिंग मतलब तुम्हारा फोटो अपलोड होगा खुद अपलोड हो जाएगा उस सिस्टम के अंदर ही सब कुछ रहेगा और मैच नहीं होगा मतलब तुम जो एग्जाम दे रहे हो वो दूसरा दे रहा है कि नहीं दे रहा है इसके लिए वो है प्रोबेबली हाँ वो फोटो मैच होगा तभी एग्जाम दे पाओगे नहीं तो नहीं दे पाओगे वही बात है प्रोबेबली तो तुम्हें सब कुछ पता चल जाएगा मॉक के टाइम पता चल जाएगा क्या करना है मैं मेरा फोटो तो ऑलरेडी मेरे प्रोफाइल में होगा तो प्रोफाइल में क्या है नहीं है उससे पता नहीं चलता ऑल इंडिया एग्जाम में जब एग्जाम होता है तो तुम्हारा फोटो स्कैन होता है ठीक है उस टाइम उसके साथ जो पुराना वाला फोटो कुछ भी है उसके साथ वो मैच किया जाता है तो हमें सुनो हमें भी ज्यादा पता नहीं है इसके बारे में तुम्हें परसों सब कुछ पता चल जाएगा क्या होगा के नहीं नहीं होगा ठीक है तो ये सिक्योरिटी के पर्पस के लिए है बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस तो ये पता चल जाएगा क्योंकि ये फर्स्ट टाइम हो रहा है मैकआउट में तो हम लोगों को भी ज्यादा नहीं है पता हाँ तो देखो क्या होता है और कल 11 बजे टाइम हाँ ठीक है ओके मैम ओके थैंक यू मैम हाँ मैम आज का डेट इस गूगल फॉर्म में देना हो ओके